रश्मि रथी का तृतीय भाग बहुत ही चर्चित भाग है। ये प्रसंग उस समय का है जब पांडवों का शांति दूत बनकर भगवान श्री कृष्ण कौरवों के दरबार में जाते हैं और वहां कहते हैं कि मैं पांडवों का शांति दूत बनकर आया हूं और इसका न्याय यही होगा कि युद्ध नहीं होगा। अगर न्याय अच्छी तरह से होता है तो राज्य का बंटवारा आधा आधा हो, अगर नहीं दे सकते तो एक एक भाई को एक एक गांव ही दे दो। लेकिन दुर्योधन इस बात को नहीं माना। दुर्योधन एक एक गांव क्या एक तिनका भी देने को तैयार नहीं था और उल्टे भगवान को ही अपने दरबार में बांधने लगता है। भगवान दरबार में अपना विराट रूप दिखाते हैं। जब भगवान हस्तिनापुर से वापस आने लगते हैं तब नगर से बाहर छोड़ने के लिए कर्ण उनको बाहर तक आता है। नगर से बाहर भगवान को छोड़ने के लिए कर्ण बाहर तक आता है और भगवान श्री कृष्ण अपने साथ रथ पर कर्ण को भी बिठा लेते हैं। कर्ण को समझाते हैं कि तुम कुंती के पुत्र हो, पांडव तुम्हारे भाई हैं, तुम इनके साथ लड़ रहे हो और दुर्योधन के सिर्फ तुम मजबूती हो। तुम ऐसा करो कि तुम पांडवों की तरफ आ जाओ, तुम पांडवों में सबसे बड़े भाई हो, राजपाट का अधिकार तुमको ही मिलेगा, राज्य अभिषेक तुम्हारा ही होगा, राजकाज चलाने का अधिकार तुम्हें ही मिलेगा। लेकिन भगवान के कहने पर भी कर्ण ने अपनी मित्रता के लिए भगवान का यह प्रस्ताव ठुकरा दिया। बहुत ही चर्चित अंश है ये, प्रेम त्याग धर्म इन सबसे भरा हुआ ये तृतीय सर्ग। तो आइए पढ़ते हैं रश्मि रथी का तृतीय सर्ग। हो गया पूर्ण अज्ञातवास, पांडव लौटे वन के साहस, पावक में कनक सदृश तप कर वीरत्व लिए कुछ और प्रखर, नस नस में तेज प्रवाह लिए कुछ और नया उत्साह लिए, सच्चै विपत्ति जब आती है कायर को ही दहलाती है, सुरमा नहीं विचलित होते क्षण एक नहीं धीरज खोते, विघ्नों को गले लगाते हैं कांटों में राह बनाते हैं, मुख से न कभी उफ कहते हैं संकट का चरण न कहते हैं, जो आ पड़ता सब सहते हैं उद्योग निरत नित रहते हैं, सूलों का मूल नसाने को बड़खुद विपत्ति पर छाने को, है कौन विघ्न ऐसा जग में टिक सके वीर नर के मग में, खमठोक ठेलता है जब नर पर्वत के जाते पांव उखड़, मानव जब जोर लगाता है पत्थर पानी बन जाता है, गुण बड़े एक से एक प्रखर छिपे मानवों के भीतर, मेहंदी में जैसी लाली हो वर्तिका बीच उजियाली हो, बत्ती जो नहीं जलाता है रोशनी नहीं वह पाता है, सा जाता जब इक्षुदंड झरती रस की धारा अखंड, मेहंदी जब सहती है प्रहार बनती ललनाओं का सिंगार, जब फूल पिरोए जाते हैं हम उनको गले लगाते हैं। वसुधा का नेता कौन हुआ, वसुधा का नेता कौन हुआ, भूखंड विजेता कौन हुआ, अतुलित क्रेता कौन हुआ, धर्म नव प्रेरणा कौन हुआ, जिसने न कभी आराम किया विघ्नों में रहकर नाम किया। जब विघ्न सामने आते हैं सोते से हमें जगाते हैं, मन को मरोड़ते हैं पल पल तन को झकझोरते हैं पल पल, सतपथ की ओर लगाकर ही जाते हैं हमें जगाकर ही। वाटिका और वन एक नहीं, आराम और रण एक नहीं, वर्षा अंधड़ अतप अखंड, पौरुष के हैं साधन प्रचंड, वन में प्रसून तो खिलते हैं बागों में साल न मिलते हैं, कंकड़ियाँ जिनकी सेज सुघर छाया देता केवल अंबर, विपदाएं दूध पिलाती हैं लोरियाँ आंधियाँ सुनाती हैं, वो जो लक्षा गृह में जलते हैं वहीं सुरमा निकलते हैं। बढ़कर विपत्तियों पर छा जा मेरे किशोर मेरे ताजा, जीवन का रस छन जाने दे तन को पत्थर बन जाने दे, तू स्वयं तेज भयकारी है क्या कर सकती चिंगारी, बरसों तक वन में घूम घूम बाधा विघ्नों को चुम चुम, सा धूप घाम पानी पत्थर पांडव आए कुछ और निखर, सौभाग्य न सब दिन सोता है देखें आगे क्या होता है, मैत्री की राह बताने को सबको सुमार्ग पर लाने को, दुर्योधन को समझाने को भीषण विध्वंस बचाने को, भगवान हस्तिनापुर आए पांडव का संदेशा लाए। दो न्याय अगर तो आधा दो, दो न्याय अगर तो आधा दो, पर इसमें भी यदि बाधा हो तो दे दो केवल 5 ग्राम, रखो अपनी धरती तमाम हम वही खुशी से खाएंगे, परिजन पर असी न उठाएंगे, दुर्योधन वह भी दे न सका आशीष समाज के लिए न सका, उल्टे हरि को बांधने चला जो था साध्य साधने चला, जब नाश मनुज पर छाता है पहले विवेक मर जाता है, हरि ने भीषण हुंकार किया अपना स्वरूप विस्तार किया, डगमग डगमग दिग्गज डोले भगवान कुपित होकर बोले, जंजीर बढ़ाकर साध मुझे हाँ हाँ दुर्योधन बांध मुझे,
यह देख गगन मुझ में लय है, यह देख पवन मुझ में लय है, मुझ में विलीन झंकार सकल, मुझ में लय है संसार सकल, अमरत्व फूलता है मुझ में, संहार झूलता है मुझ में, उद्याचल मेरा दीप्त भाल, भूमंडल वक्ष स्थल विशाल, भुज पर दिबंध को घेरे हैं, मैनाक मेरू पग मेरे हैं, दिप्ते जो ग्रह नक्षत्र निकर सब है मेरे मुख के अंदर। दीर्घोतो दृश्य अकांड देख मुझ में सारा ब्रह्मांड देख, चर अचर जीव जक्षर अक्षर नश्वर मनुष्य सुजात यमर, सतकोटि सूर्य सतकोटि चंद्र सतकोटि सर सिंधु मंद, सतकोटि विष्णु ब्रह्मा महेश, सतकोटि जिष्णु जलपति धनेश, सतकोटि रुद्र सतकोटि काल, सतकोटि दंडधर लोकपाल, जंजीर बढ़ाकर साजी ने हाँ दुर्योधन बांधी ने। भूलोक अतल पताल देख, गत और अनागत काल देख, यह देख जगत का आदि सृजन, यह देख महाभारत कारण, मृतकों से पटी हुई भू है, पहचान कहाँ इसमें तू है। अंबर में कुंतल जाल देख, पद के नीचे पताल देख, मुट्ठी में तीनों काल देख, मेरा स्वरूप विकराल देख, सब जन्म मुझी में पाते हैं फिर लौट मुझी में आते हैं। जिह्वा से कटती ज्वाला सघन सांसों से पाता जन्म पवन, पड़ जाती मेरी दृष्टि जिधर हंसने लगती है सृष्टि उधर, मैं जब भी मुंदता हूँ लोचन छा जाता चारों ओर मरण। बांधने मुझे तो आया है जंजीर बड़ी क्या लाया है, बांधने मुझे तो आया है जंजीर बड़ी क्या लाया है, यदि मुझे बांधना चाहे मन तो पहले बांध अनंत गगन, सुने को साध न सकता है वह मुझे बांध कब सकता है। हित वचन नहीं तूने माना, हित वचन नहीं तूने माना, मैत्री का मूल न पहचाना, तो ले मैं भी अब जाता हूँ, अंतिम संकल्प सुनाता हूँ, यचना नहीं अब रण होगा, जीवन जया की मरण होगा, टकराएंगे नक्षत्र निकर, बरसेगी भू पर वही प्रखर, फड़सेस नाग का डोलेगा, विकराल काल मुंह खोलेगा, दुर्योधन रण ऐसा होगा फिर कभी नहीं जैसा होगा। भाई पर भाई टूटेंगे, बिस्मार बुंद से छूटेंगे, वाया श्रृंगाल सुख लूटेंगे, सौभाग्य मनुज के फूटेंगे, आखिर तो भूसाई होगा, हिंसा का पर्दाई होगा। थी सभा सन्न सब लोग डरे, थी सभा सन्न सब लोग डरे, चुप थे या थे बेहोश पड़े, केवल दो नर ना घाते थे, धृतराष्ट्र विदुर सुख पाते थे, करजोड़ खड़े प्रमुदित निर्भय, दोनों पुकारते थे जय जय, दोनों पुकारते थे जय जय। भगवान सभा को छोड़ चले, करके रणगर्जन घोर चले, सामने कर्ण सकुचाया सा, मिला चकित भरमाया सा, हरि बड़े प्रेम से कर धर कर ले चढ़े उसे अपने रथ पर। रथ चला परस्पर बात चली, समदम की टेढ़ी घात चली, शीतल हरि ने कहा हाय अवशेष नहीं कोई उपाय, हो विवश हमें धनु धरना है, क्षत्रिय समूह को मरना है। मैंने कितना कुछ कहा नहीं, विषव्यंग कहाँ तक सहा नहीं, पर दुर्योधन मतवाला है, कुछ नहीं समझने वाला है, चाहिए उसे बस रण केवल, सारी धरती की मरण केवल। हे वीर तुम ही बोलो अकाम, हे वीर तुम ही बोलो अकाम, क्या वस्तु बड़ी थी 5 ग्राम, वह भी कौरव को भारी है, मति गई मूढ़ की मारी है, दुर्योधन को बोधू कैसे, इस रण को और उधू कैसे। सोचो क्या दृश्य विकट होगा रण में जब काल प्रकट होगा, बाहर शोणित की तप्त धार, भीतर विधवाओं की पुकार, निरसन विषण बिल्लाएंगे, बच्चे अनाथ चिल्लाएंगे, चिंता है मैं क्या और करूं, चिंता है मैं क्या और करूं, शांति को छिपा किस ओठ धरूं, सब राह बंद मेरे जाने, हाँ एक बात यदि तू माने, तो शांति नहीं जल सकती है, सम्राज्ञी अभी टल सकती है। पा तुझे धन्य है दुर्योधन, तू एकमात्र उसका जीवन, तेरे बल की है आस उसे, तुझसे जय का विश्वास उसे, तू संग न उसका छोड़ेगा, वह क्यों रण से मुख मोड़ेगा। क्या अघटनीय घटना कराल, तू पृथा कुची का प्रथम लाल, वंशुत अनादर सहता है, कौरवों के दल में रहता है, सरचाप उठाए 8 प्रहर पांडव से लड़ने को तत्पर, माँ का स्नेह पाया न कभी, सामने सत्य आया न कभी, किस्मत के फेरे में पड़कर पा प्रेम बसा दुश्मन के घर, निज बंधु मानता है पर को कहता है शत्रु सहोदर को। पर कौन दोष इसमें तेरा, पर कौन दोष इसमें तेरा, अब कहाँ मान इतना मेरा, चल होकर संग अभी मेरे, है जहाँ 5 भ्राता तेरे, बिछुड़े भाई मिल जाएंगे, हम मिलकर मौज मनाएंगे, कुंती का तू ही तनय ज्येष्ठ, बलबुद्धि सिल में परम श्रेष्ठ, मस्तक पर मुकुट धरेंगे हम, तेरा अभिषेक करेंगे हम, आरती समोद उतारेंगे, सब मिलकर पांव पखारेंगे, प्राण भीम पहनाएगा, धर्माधिप चौर डुलाएगा, पहरे पर पार्थ पवर होंगे, सहदेव नकुल अनुचर होंगे, भोजन उतरा बनाएगी, पंचाली पान खिलाएगी। आहा क्या दृश्य सुभग होगा,
आहा क्या दृश्य सुभग होगा, आनंद चमकृत जग होगा। सब लोग तुझे पहचानेंगे, असली स्वरूप में जानेंगे। खोई मणि को जब पाएगी, कुंती फूली न समाएगी। रण अनायास रुक जाएगा, कुरुराज स्वयं झुक जाएगा। संसार बड़े सुख में होगा, कोई न कहीं दुख में होगा। सब गीत खुशी के गाएंगे, तेरा सौभाग्य मनाएंगे। कुरुराज्य समर्पण करता हूँ, साम्राज्य समर्पण करता हूँ। यश मुकुट मान सिंहासन ले, बस एक ही भीख मुझको दे दे। कौरव को तज रण रोक सके, भूखा हर भावी सोख सके। सुन सुनकर कर्ण अधीर हुआ, क्षण एक तनिक गंभीर हुआ। फिर कहा बड़ी यह माया है, जो कुछ आपने बताया है। दिनमणि से सुनकर वही कथा, मैं भोग चुका हूँ ग्लानि व्यथा। जब ध्यान जन्म का धरता हूँ, उन मन यह सोचा करता हूँ। कैसी होगी वह माँ कराल, निज तन से जो शिशु को निकाल। धराओं में धर आती है, अथवा जीवित दफनाती है। सेवती मास 10 तक जिसको, पालती उदर में रख जिसको। जीवन का अंश खिलाती है, अंतर का रुधिर पिलाती है। आती फिर उसको फेंक कहीं, नागिन होगी वह नारी नहीं। हे कृष्ण आप चुप ही रहिए, इस पर न अधिक कुछ भी कहिए। सुनना न चाहते तनिक श्रवण, जिस माँ ने मेरा किया जनन। वह नहीं नारी कुलपाली थी, सर्पिणी परम विकराली थी। पत्थर समान उसका ही था, सुध से समाज बढ़कर प्रिय था। गोदी में आग लगा करके, मेरा कुलवंश छिपा करके। दुश्मन का उसने काम किया, माताओं को बदनाम किया। माँ का पै भी न पिया मैंने, उल्टे अभिशाप लिया मैंने। वह तो यशस्विनी बनी रही, सबकी भौ मुझ पर तनी रही। कन्या वह रही अपरिणीता, जो कुछ बीता मुझ पर बीता। मैं जाति गोत्र से हीन दिन, राजाओं के सम्मुख मलिन। जब रोज अनादर पाता था, कह शूद्र पुकारा जाता था। पत्थर की छाती फटी नहीं, कुंती तभी तो कटी नहीं। मैं सूत वंश में पलता था, अपमान अनल में जलता था। सब देख रही थी दृश्य प्रथा, माँ की ममता पर हुई वृथा। छिपकर भी तो सुधि ले न सकी, छाया उज्जवल की दे न सकी। 5 तने फूली फूली, दिन रात बड़े सुख में भूली। कुंती गौरव में चूर रही, मुझ पतित पुत्र से दूर रही। क्या हुआ कि अब अकुलाती है, किस कारण मुझे बुलाती है। क्या 5 पुत्र हो जाने पर, सुध के धन धाम गंवाने पर, या महानाश के छाने पर, अथवा मन के घबराने पर। नारियां सदैव हो जाती हैं, बिछुड़े को गले लगाती हैं। कुंती जिस भय से भरी रही, तज मुझसे दूर हट खड़ी रही। वह पाप अभी भी है मुझ में, वह ताप अभी भी है मुझ में। क्या हुआ कि वह डर जाएगा, कुंती को काट न खाएगा। साहस का हाल विचित्र हुआ, कैसे मैं पुण्य चरित्र हुआ। कुंती का क्या चाहता हृदय मेरा, सुखिया पांडव की जय। वह अभिनंदन नूतन क्या है, केशव का परिवर्तन क्या है। धनुधर जब नामी, सब लोग हुए हित के कामी। पर ऐसा भी था एक समय, जब यह समाज निष्ठुर निर्दय। किंचित न स्नेह दर्शाता था, विषव्यंग सदा बरसाता था। उस समय सुअंक लगा करके, अंचल के तले छिपा करके। चुंबन से कौन मुझे भरकर, ताड़ना ताप लेती थी हर। राधा को छोड़ भजूं किसको, जन्नी है वह ही तजूं किसको। हे कृष्ण जरा यह भी सुनिए, सच है कि झूठ मन में गुनिए। धूलों में था मैं पड़ा हुआ, किसका स्नेह पा बड़ा हुआ। किसने मुझको सम्मान दिया, नृत्या से महिमावान किया। अपना विकास और रुद्ध देख, सारे समाज का क्रोध देख। भीतर जब टूट चुका था मन, आ गया अचानक दुर्योधन। निश्चल पवित्र अनुराग लिए, मेरा समस्त सौभाग्य लिए। कुंती ने केवल जन्म दिया, राधा ने माँ का कर्म किया। पर कहते जिसके असल जीवन देने आया, वह दुर्योधन। वह नहीं भीन माता से है, वह बढ़कर सोदर भ्रता से है। राजा रंग से बना करके, यशमान मुकुट पहना करके, बाहों पर मुझे उठा करके, सामने जगत के ला करके। कर्तव्य क्या न किया उसने, मुझको नवजन्म दिया उसने। मैं ऋणी कर्ण का रोम रोम, जानते सत्य यह सूर्य सोम। तनमन धन दुर्योधन का है, यह जीवन दुर्योधन का है। सुरपुर से भी मुख मोड़ूंगा, केशव मैं उसे न छोड़ूंगा। सच है मेरी है आस उसे, मुझ पर अटूट विश्वास उसे। हाँ सच है मेरे ही बल पर ठाना है उसने महासमर। पर मैं कैसा पापी हूँगा, दुर्योधन को धोखा दूंगा। रह साथ सदा खेला खाया, सौभाग्य सुयश उसने पाया। अब जब विपत्ति आने को है, घनघोर प्रलय छाने को है। तज उसे भाग यदि जाऊंगा, कायर कृतघ्न कहलाऊंगा। मैं भी कुंती का एक तनय, जिसको होगा इसका प्रत्यय। संसार मुझे धिकारेगा, मन में वह यहीं विचारेगा। फिर गया तुरंत जब राज मिला, यह कर्ण बड़ा पापी निकला। मैं ही न सहूंगा विसंग डंक, अर्जुन को भी होगा कलंक। सब लोग कहेंगे डर कर ही, अर्जुन ने अद्भुत नीति गही। चल चाल कर्ण को फोड़ लिया, संबंध अनोखा जोड़ लिया।
कोई न कहीं भी चूकेगा, सारा जग मुझ पर थूकेगा, तब त्यागशील जप योग दान मेरे होंगे मिट्टी समान। लोभी लालची कहाऊंगा, किसको क्या मुंह दिखलाऊंगा। जो आज आप कह रहे आर्य कुंती के मुख से कृपाचार्य, सुनवही हुए लज्जित होते, हम क्यों रण को सज्जित होते। मिलता न कर्ण दुर्योधन को, पांडव न कभी जाते वन को, लेकिन नौका तट छोड़ चली, कुछ पता नहीं किस ओर चली। यह बीच नदी का धारा है, सुस्ता न कुल किनारा है, ले लील भले यह धार मुझे, लौटना नहीं स्वीकार मुझे। धर्माधिराज का ज्येष्ठ बनूं, भारत का सबसे श्रेष्ठ बनूं, कुल की पोशाक पहन करके, सिर उठा चलूं कुछ तन करके। इस झूठ मुठ में रस क्या है, केशव यह सुयस सुयस क्या है। सिर पर कुलीनता का टीका, भीतर जीवन का रस फीका। अपना न नाम जो ले सकते, परिचय न तेज से दे सकते, ऐसे भी कुछ नर होते हैं, कुल को खाते और खोते हैं। विक्रमी पुरुष लेकिन सिर पर चलता नक्षत्र पुरखों का धर, अपना बल तेज जगाता है, सम्मान जगत से पाता है। सब लोग उसे देख ललचाते हैं, कर भी यत्न अपनाते हैं। कुल गोत्र नहीं साधन मेरा, पुरुषार्थ बस एक धन मेरा। कुल ने तो मुझको फेंक दिया, मैंने हिम्मत से काम लिया। बंद चकित भरमाया है, खुद मुझे खोजने आया है। लेकिन मैं लौट चलूंगा क्या, लेकिन मैं लौट चलूंगा क्या, अपने प्राण से बिचलूंगा क्या। रण में कुरुपति का विजय वरण, या पार्थ हाथ कर्ण का मरण। हे कृष्ण यही मति मेरी है, तीसरी नहीं गति मेरी है। मैत्री की बड़ी सुखद छाया, शीतल हो जाती है काया। ठिकार योग्य होगा वह नर, जो पाकर भी ऐसा तरवर हो। अलग खड़ा कटवाता है, खुद आप नहीं कट जाता है। जिस नर की बाह गही मैंने, जिस तरु की छाह गही मैंने, उस पर नवार चलने दूंगा, कैसे कुठार चलने दूंगा। जीते जी उसे बचाऊंगा, या आप स्वयं कट जाऊंगा। मित्रता बड़ा अनमोल रतन, कब इसे तौल सकता है धन। मित्रता बड़ा अनमोल रतन, कब इसे तौल सकता है धन। धरती की तो क्या विसात, आ जाए अगर बैकुंठ हाथ, उसको भी न्यौछावर कर दूं, कुरुपति के चरणों में धर दूं। सिरलिया स्कंध पर चलता हूँ, उस दिन के लिए मचलता हूँ। यदि चले वज्र दुर्योधन पर, ले चलो बढ़कर अपने ऊपर। कटवा दूं उसके लिए गला, चाहिए मुझे क्या और भला। सम्राट बनेंगे धर्मराज, या पाएगा कुरुराज ताज। लड़ना भर मेरा काम रहा, दुर्योधन का संग्राम रहा। मुझको न कहीं कुछ पाना है, केवल ऋण मात्र चुकाना है। राज्य चाहता मैं कब हूँ, साम्राज्य चाहता मैं कब हूँ। क्या नहीं आपने भी जाना, मुझको न आज तक पहचाना। जीवन का मूल्य समझता हूँ, धन को मैं धूल समझता हूँ। धनराशि जोगना लक्ष्य नहीं, साम्राज्य भोगना लक्ष्य नहीं। भुजबल से कर संसार विजय, अगणित समृद्धियों का संचय। दे दिया मित्र दुर्योधन को, तृष्णा भी छू न सकी मन को। वैभव विलास की चाह नहीं, अपनी कोई परवाह नहीं। बस यही चाहता हूँ केवल, दान की देव सरिता निर्मल। करतल से झरती रहे सदा, निर्धन को भरती रहे सदा। तुच्छ है राज्य क्या है केशव, पता क्या नर न प्राप्त कर विभव। चिंता प्रबुद्ध अत्यल्पहास, कुछ चका चिक को कुछ क्षण विलास। पर वह भी यहीं गंवाना है, वो साथ नहीं ले जाना है। मुझसे मनुष्य जो होते हैं, कानन का भार न ढोते हैं। पाते हैं धन बिखराने को, लाते हैं रतन लुटाने को। जग से न कभी कुछ लेते हैं, दान ही हृदय का देते हैं। प्रसादों का कनकाभ शिखर होते, कबूतरों के ही घर। महलों में गरुड़ न होता है, कानन पर कभी न सोता है। बसता वह कहीं पहाड़ों में, शैलों की फटी दरारों में। होकर समृद्धि सुख के अधीन, मानव होता नित्य तप क्षीण। सत्ता किरीट मणिमय आसन करते, मनुष्य का तेज हरण। नरविभव हेतु ललचाता है, पर वही मनुज को खाता है। चांदनी पुष्प छाया में पल नर, भले बने सुमधुर कोमल। पर अमृत कलेश का पिय बिना, अताप अधड़ में जिय बिना। वह पुरुष नहीं कहला सकता, विघ्नों को नहीं हिला सकता। उड़ते जो झंझवातों में, पीते जो वारी प्रपातों में। सारा आकाश अनय जिसका, विषधर भुजंग भोजन जिसका। वे ही फड़िबंध छुड़ाते हैं, धरती का हृदय जुड़ाते हैं। मैं गरुड़ कृष्ण, मैं पक्षीराज, सिर पर न चाहिए मुझे ताज। दुर्योधन पर है विपदा घोर, सकता न किसी विधि उसे छोड़। रणखेत पाटना है मुझको, हिसाब काटना है मुझको। संग्राम सिंधु लहराता है, सामने प्रलय घबराता है। रह रहकर भुजा फड़कती है, बिजली सी नसें कड़कती है। चाहता तुरंत मैं कूद पड़ूं, जीतूं या समर में डूब मरूं। अब देर नहीं की जौ के सौ, और शेर नहीं की जौ के सौ। धनु की डोरी तन जाने दे, संग्राम तुरंत ठन जाने दे। तांडवी तेज लहराएगा, संसार ज्योति कुछ पाएगा।
पर एक विनय है मधुसूदन, मेरी यह जन्म कथा गोपन। मत कभी युधिष्ठिर से कहिए, जैसे हो इसे दबा रहिए, वे इसे जान यदि पाएंगे सिंहासन को ठुकराएंगे। साम्राज्य न कभी स्वयं लेंगे, सारी संपत्ति मुझे देंगे, मैं भी न उसे रख पाऊंगा, दुर्योधन को दे जाऊंगा, पांडव वंचित रह जाएंगे, दुख से न छूट वे पाएंगे। अच्छा अब चला प्रणाम आर्य हो, सिद्ध समर के शीघ्र कार्य, रण में ही अब दर्शन होगा, सर से चरण स्पर्शन होगा। जय हो दिनेश नभ के बिहरे, भूतल में दिव्य प्रकाश भरे, रथ से राधे उतर आया, हरि के मन में विस्मय छाया। बोले कि वीर सतपार धन्य, तुझसा न मित्र कोई अनन्य, तू कुरुपति का ही प्राण, नरता का है भूषण महान। तीसरा प्रसंग यहीं पर समाप्त होता है और बहुत जल्द ही चौथे सर्ग लेकर हम आप सभी के बीच आएंगे। तब तक ये तृतीय सर्ग आप सभी को कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताइए, और रश्मि रथी के तृतीय सर्ग को अंतिम तक सुने, उसके लिए आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद।